आज मेरे घर आई एक छोटी सी बुलबुल। काली थी पर बड़ी सुंदर लग रही थी। इधर उधर देख रही थी, पता नहीं कैसे मेरी जाल में घुस गई। घुस तो गई पर निकलने की जगह नहीं मिली, तो मेरे कमरे में आ गई और हॉल में आके इधर उधर घूमने लगी। इधर से उधर और उधर से इधर, जानो जैसे ये पहले इस घर में आ चुकी हो। सब कुछ इसको जाना पहचाना लग रहा था और आराम से घूम रही थी। पता नहीं फर्श पे गिरा हुआ क्या खा रही थी, जबकि फर्श पे कुछ नहीं था, पर छोटी छोटी चीजें उसको ऐसी कोई दिख रही थी जिनको खा के वो मजे ले रही थी। पूरे घर में घूम भी रही थी और इधर उधर देख रही थी क्या क्या सामान रखा हुआ है और कौन कौन रहता है। कुछ देर तो घूमी और फिर मुझसे ऐसी जान पहचान हो गई कि जहां जहां मैं जा रही थी वहां वहां ये आ रही थी। अगर मैं हॉल में बैठूंगी तो ये भी हॉल में बैठ रही थी, और अगर मैं जाके कमरे में बैठ जाऊं तो ये भी कमरे में बैठ रही थी। फिर मैंने इसके लिए दाना और पानी रखा, तो दाना पानी के पास ये तुरंत आ गई और धीरे धीरे खाने भी लगी। इसको खाते हुए देख के मुझे ऐसा लगा जैसे कोई भगवान मेरे घर पर आज खाना खाने आए हैं। मुझे बहुत अच्छा फील हुआ जब मैं इसको देखती रही और ये खाती रही। धीरे धीरे समय बीतता गया और इसका खाना पीना चालू रहा, पर इसके मन में कहीं ना कहीं ये था कि मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूंगी, क्योंकि ये भी नहीं जानती थी कि बाहर निकलने का रास्ता कहाँ पर है। और मैं भी परेशान थी कि ये आ तो गई है, अभी जाएगी कैसे। तो हम दोनों ही सोच रहे थे कि करना क्या है। आखिर में ये चिड़िया घूम घूम के थक चुकी थी शायद। फिर भी इसका खाना पीना और घूमना खत्म नहीं हो रहा था। एक जगह तो ये बिल्कुल नहीं रुक रही थी। इसने मेरा पूरा घर नाप लिया था। कुछ देर बीत गई और शाम से रात होने को आई। रात को भी ये हॉल में घूमती रही, एक जगह टिकी नहीं। मेरे किचन में हर जगह इसने घुमाई की है। और फिर उसके बाद जब शाम हुई तो ये देखने लगी कि अब मुझे क्या करना है। तो एक कुर्सी पे बैठ गई, फिर नीचे उतर गई, फिर कुर्सी पे बैठ गई, फिर नीचे उतर गई। बाहर जाल में चले जाने के बाद में इधर उधर देखने लगी कि रास्ता कहाँ है और मुझे कैसे निकलना है। अंत में इसको नींद आ गई और कुछ देर बाद ये है सो गई और रात भर सोती रही आराम से, जैसे ही अपने घर में अपने गद्दे पे सो रही हो। पर जैसे ही दूसरे दिन सुबह हुई और ये अपने रास्ते से निकल गई जाने